बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज हम आपको सर्दियों का बेहतरीन तोहफ़ा चिक्की बनाना सिखाते हैं। ये कैसे बनती है और हर किसी को ये पसंद है। बहुत ही आसानी से घर में तैयार होने वाली ये रेसिपी है। आपने इसको घर में ज़रूर ट्राई करना है। तो चलते हैं हम अपनी रेसिपी की जानिब। तो नाज़रीन, ये देखें आपके सामने ये आधा किलो गुड़ मैंने लिया है। उसको मैंने एक बेहतरीन पैन में डाल के हल्की आंच पे इसको मैंने इसका शीरा बनाना है। तो इसमें थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल किया है। ये देखें, इस तरह पानी डालेंगे तो ये आसानी के साथ बड़े आराम से ये शीरा बन जाएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। और ये देखें नाज़रीन, इस तरह ये आप इसको हिलाते रहेंगे और आहिस्ता आहिस्ता ये इसका शीरा तैयार होना शुरू हो गया है। तो इसको आपने हाथ रोकना नहीं है, इस तरह इसको आपने हिलाते रहना है ताकि ये नीचे ना लगे। इसके साथ ये होगा कि ये नीचे नहीं लगेगा। और ये देखें नाज़रीन, माशाल्लाह इसका शीरा बहुत अच्छी तरह से ये तैयार हो रहा है। तो इसको साथ साथ हम इस तरह हिलाते भी रहेंगे और इसको मैं आपको चेक करके बताऊंगा कि आया ये इस काबिल हो गया है कि इसमें मैं पीनट वगैरह जो डालना हो तो वो डालूं। तो आपने इसको देखना है और बड़े गौर से। तो अब इसमें मैं 1 चम्मच घी का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप इसमें बटर भी डाल सकते हैं, आप इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं, कोई कैद नहीं है। तो अब इसको मैं चेक करता हूँ कि पानी में थोड़ा सा ये इसको डाल के, तो ये देखें इसके चेक करने का तरीका है। और माशाल्लाह ये मुकम्मल तैयार हो गई है। तो इसका मतलब है ये अब इसमें हम पीनट डालेंगे। आप ये देखें, ये 250 ग्राम पीनट है। तो इसमें मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये डाल दिए हैं। आप इसमें अखरोट, बादाम, जो भी आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं, कोई मसला नहीं। और उसकी रेसिपी भी अगर आपको पसंद है तो मैं इंशाल्लाह वो भी आपको बताऊंगा वो कैसे बनती है। बस सेम इसी तरह ही वो भी इसी तरह ही बनेगी, लेकिन आपकी मर्ज़ी है जो आप डालना चाहें। तो इस तरह आपने इसको हिलाना है, इस तरह मिक्स करना है ताकि ये नीचे ना लगे। और इसकी रंगत जो है वो इसी तरह रहनी चाहिए, इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। तो नाज़रीन, अब इसको हम इस तरह नीचे किसी बर्तन में उतार लेते हैं। और बर्तन मैंने लिया है, उसके ऊपर मैंने ये देखें तिल डाले हैं। आप तिल डालना चाहें, आपको तिल पसंद हैं तो इस तरह आप बर्तन में तिल डालें, नहीं तो आप इसमें ऑयल लगा सकते हैं। ये इसके साथ ये होगा कि ये नीचे जुड़ेगा नहीं और आसानी के साथ ये उतर जाएगा। तो नाज़रीन, ये देखें बहुत ही आसान है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। इसको इस तरह मैंने तिल का इस्तेमाल किया और फैला लेते हैं। और फैलाने के लिए ये देखें मैं चम्मच का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये ऊपर से इसके, अगर आप ऊपर इसके प्लास्टिक का कवर लगा के उसको करें तो वो भी बेहतर है। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। इसको 5 मिनट के बाद मैंने ठंडा होने के लिए रखा है। तो पीस बनाते हैं। ये देखें, अभी इसके पीस बना लेंगे तो कोई मसला नहीं होगा, बाद में इसके पीस बहुत मुश्किल हो जाएंगे और ये टूटना शुरू हो जाएंगे। तो अभी नरम है, इसलिए आसानी के साथ ये पीस इसके तैयार हो रहे हैं। तो इसको थोड़ी देर के लिए हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो ये इसके पीस तो माशाल्लाह तैयार हो गए हैं। तो चलते हैं फ़ाइनल लुक की तरफ। फ़ाइनल लुक ज़रूर देखा करें। तो नाज़रीन, ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म की चिक्की आपके सामने ये तैयार हो गई है। आप इसको मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त और शानदार। नाज़रीन, आप हमें देखते हैं, आपकी मोहब्बत। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस पे आप अपने कमेंट्स हमें करें, अपनी राय हमें दें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। आपको अल्लाह ताला सलामत रखे, खुश व खुर्रम रखे। तो इस तरह आप हमें देखते हैं तो आपको नई सी नई वीडियो हम पेश करते रहेंगे। तो नाज़रीन, अब इसको मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। ये देखें, इसके पीछे जो मैंने तिल डाले थे वो इस तरह इसके साथ चिपक गए हैं और इनका भी बेहतरीन फ्लेवर आता है। और इस तरह आइंदा वीडियो तक गुल चाचा को इजाज़त दीजिए। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।